Good morning, student. Today I am in standard 10th and the subject Sanskrit. I am here to teach you in Sanskrit the lesson 15 Jaya Parajaya Vaka, which I teach you already previous. Before I teach you this chapter, you remember or not? And now I am taking this the part third. So you properly, because I am taking this part today, because you properly know about this chapter. So you had written the word meaning. I written it before when I teach you. So if you are not written, anybody not written, then write down the word first. भूलोक अर्थ सरोवर लेक अभ्यागत गेस्ट पराजय डिफीट जीवा लिविंग बीइंग स्वर्ग हेवन जगत वर्ल्ड आपदा कैलमिटी भार्या वाइफ दिशा फर्स्ट वृत्तांत सिचुएशन पार्ट 2 मतलब ड्रिंकिंग पीने के लिए सैनिक शोल्डर शस्त्राणी विपन. I think it was written in your notebook. You check. So now start the lesson. Now start the lesson. Jaya Parajaya Va. This is a story. You remember or not? I don't know. This is a story about Arjuna. In Mahabharata times, वो जो एक पात्र थे अर्जुन, महाभारत के टाइम के पांडवास में से एक थे ना अर्जुन, a great warrior of Mahabharata. Who was Arjuna? A great warrior of Mahabharata. वो जो 5 पांडव थे उनमें से एक थे अर्जुन. अर्जुन, नकुल, सहदेव और युधिष्ठिर और भीम, ये 5 भाई थे. पांचों की पत्नी द्रौपदी थी. तो ये उनकी कहानी है. जो महाभारत तो काफी वर्षों पहले बीत चुका. तो नाउ यू थिंक दैट ही इज इन हेवन एंड ही वन डे ही थिंक दैट I want to go in on earth to see that what is happening there nowadays. And he remembering something. After coming here, he seeing that all things is changed here. The climate are changed, and the water which was so sweet and useful for our health, that becomes poisoned and very दूषित जो बोलते हैं. आजकल का पानी कैसा है? गंगा का पानी भी मैला हो गया जिसको पवित्र माना जाता था. तो so he see the very differences between that time or nowadays. And the weapons he used that not harm to our climate, not air, not water, and they all are that time after war, that the not differences that natural thing. The water मतलब वैसा ही रह जाता था. पीने का पानी में कोई वो दूषित नहीं होता था, कोई गंदगी उसमें नहीं आती थी, तब भी वो पीने लायक रहता था, भले वार हो कुछ हो. बट अब क्या है, अब जो केमिकल यूज होते हैं, वी यूज सो मेनी डिफरेंट टाइप ऑफ केमिकल्स एंड इट हार्म्स आवर climate, it harms our water. Water is now not for drinking, for a river's water or pond's water, even the well water, and the water and air is also polluted. So everything is changed. So this story, this type of a story is written here.
कि अर्जुन आते हैं देखने के लिए पृथ्वी पर, तो वो फिर निराश होकर ही फिर उन्हें लौट जाना पड़ता है हेवन में। सो लेट्स स्टार्ट। एकदा स्वर्ग स्थित अर्जुन पृथ्वीं द्रष्टुकाम भूलोकम आगच्छत्। Once Arjun, the warrior of Mahabharata's time, came to the earth for seeing the what is happening here. प्राप्त भूलोकस्य महांतं जयघोषं श्रुतवान्। When he reached on the earth, he heard a noise of victory. स जयघोष कारकं जनसमूहस्य समीपं गच्छति। He goes to the that people who is doing the जय जयकारा। सद्य विरमिते युद्ध विश्व युद्धे लग्न विजया जना विजयोत्सवम् अनुभावयन्त आशा। तो वो जो अभी अभी सद्य मतलब आज का नाम डेज मतलब अभी अभी जो जीत कर आए हों वो गेट विक्ट्री इन हिज वार एंड ही सेलिब्रेटिंग द फंक्शन ऑफ हिज विक्ट्री। तान् दृष्ट्वा अर्जुनो अपि पुरातनं महाभारत विजयं तदानीन्तरं प्राप्त विजयान् जनान् च स्मरति। तान् दृष्ट्वा after seeing them Arjun also remembered that time of in Mahabharata times peoples and the victory he get victory that time in Mahabharata time and the people he also remember after seeing them. एतत् अपरिचित पूर्वं समुपस्थितम् अर्जुनं ते जनाः स्वकीय विजयोत्सवे योजितवन्तः। इस प्रकार आफ्टर नॉट नोइंग देम द पीपल जो विक्ट्री मना रहे थे द पीपल एक्सेप्ट और वो उसमें इंटर करवा लिए इंटर द अर्जुना विथ हिम विथ हिज ग्रुप। अर्जुनो अपनी जात हर्ष तैः सह संलग्नो अभवत्। अर्जुन also happily mixed with them. किंचित कालांतरं सः तृषाम् अनुभूतवान् and after some time he became thirsty. अभ्यागतेन तेन अश्वः एको याचितः। अभ्यागतेन मतलब he who was a guest asked for a horse. याचितो अश्वमारुह्य जलं पातुं नगरात् बहिः स्थितमेकं परिचितपूर्वं सरोवरं गतवान्। अभ्यागतो अश्व मतलब मांगे हुए अश्व पे he for asking for a horse and riding of the horse he goes out of the city for drinking water which he knows already मतलब in Mahabharata time from Mahabharata time से हो जाते थे। तत्र यथा स जलपानाय उद्यतो भवति there when he start to drink the water then any young man's voice came to his ear। वो उन्होंने hear voice of youth महाशय सगरम इदं जलम। The voice was कि gentleman it is not for drinking it is poisoned water अधुना अप्यम् अस्ति it is not for drinking। अर्जुन साश्चर्यं दृष्ट्वा पूर्वं पुरुषं पृच्छति। अर्जुन with surprisingly after seeing him asked कथमिदं सगरं जलं how it is poisoned water। प्रतिनिर्मिता सरोवरात् तु सर्वदेवप्रियजलः एव भवन्तीति मतलब जो by nature made pond or river it is always for drinking it is always useful for our health। स्वरेण युवका कायेन वृद्धः एव कश्चित् भग्नदन्तः धवलकेशः सदण्डः एकः जनः अर्जुनस्य समीपम् आगतवान्। स्वरेण युवकः मतलब जो by the voice he was a youth and by body he was old man and his teeth was teared and hair was white and he take the walking stick person that type of person came near to Arjun। अदृष्टपूर्वं तादृशं जनं दृष्ट्वा अर्जुन आश्चर्यचकितः सञ्जातः। whom he did not see any मतलब पहले
see passed any time, Arjun became surprised. Arjun surprised after seeing him. महाभारत कालीनां स्थूलकायान् बलिष्ठां जनान् स्मरन् स कष्टम् अपि अनुभूतवान्. He, by remembering the people of Mahabharat times, the Arjun feels sad. Arjun feels very sad after seeing them. At that time, the people was very healthy and strong. अस्य एतादृशीं स्थितिं दृष्ट्वा अर्जुनः साश्चर्यं पृष्टवान्. अस्य मतलब his this type of condition. After seeing this type of condition, surprisingly Arjunah asked him, "O Bhavan, who are you? Kasmat idrishi avastha jata? How became your this type of condition?" Sa pratyavadata, he replied. The old man replied, "Aham asya deshasya ekasanika. I am a soldier of this country. विगतेषु कतिपयेषु मासेषु बहुनां देशानां परस्परं युद्धम् अभवत्." विगतेषु मतलब बीते हुए कितने सालों में, for the past many months, many countries were at war with one another. Many countries, पिछले कितने वर्षों में कितने वार हुए, मतलब कितने देशों के बीच. तत्र महाभारत तो काफी दिन पहले हो गया ना, इसलिए दिया है विगतेषु कतिपयेषु मासेषु बहुनां देशानां परस्परं युद्धम् अभवत्. मतलब for the past many months, बहुत सारे महीनों, many countries were at war with one another. तत्र विविधानि शस्त्राणि प्रयुक्तानि. तत्र मतलब there they use so many types of weapons. तस्मात् कारणात् जलं स्थलं वायु प्राणिना इत्येवं बहुविधं जगत् विविध रूपेण प्रभावितम् अस्ति. तस्मात् for that reason, for that मतलब उस कारण से, that reason, the water, the soil, the air and the human being or any living being, all are affected. So many different types से वो सभी इफेक्ट हुए हैं. किम ते कथयामि, मतलब what I say to you. शस्त्रास्त्र निर्गतैः प्रदूषितैः सर्वं वस्तुजातं प्रदूषितं विसमयं च संजातं. मतलब शास्त्र के द्वारा जो वायु विपन से जो भी निकले प्रदूषित दे ऑल आर ये प्रदूषित वायु निकले सब जो है विस्मय हो गए, सभी पॉइजन हो गए. ये वायु, ये जल, ये सब जमीन, मतलब ऑल थिंग्स बिकम पॉइजन्ड. अस्य सरोवरस्य जलमपि एतस्मादेव कारणात् सगरमस्ति. So this lake's water is also poisoned, become poisoned for that reason. अत्रत्यं जलं पीत्वा मदीया ऐसा स्थिति संजाता. और my condition is also happened because of the drinking of this water. मदीया पुत्र इत्यमेव जलं पीत्वा विगत दृष्टि गभीरे रूपे वर्तितो मृतश्च. And my son also, by drinking this water, he lost his eyesight and he fell down in the well and he died. मदीया भार्या विसमय वायु प्रभावे निरुद्ध श्वासा दिवंगता. And my wife also, by the polluted air, affected her and he also died. प्रतिदिनं जलाशयस्य पानेन गतप्राणान् जीवान् पश्य भुक्तभोगा अहमत्र स्थित्वा पशुपक्षिमानवान् अस्य जलपानात् वारयामि. सो प्रतिदिनं मतलब मैं भुक्तभोगी हूँ. I accept, मतलब मैंने जो ये झेला है वो I feel all things. So I stay here and all people and animals and birds and any living being who came here for drinking the water, I forbid him by staying here. Arjuna Vritantam
पुरातनीयस्य महाभारतस्य युद्धस्य परिणामं स्मृतिपथम् आनयति। तो आफ्टर हियरिंग ऑल इंसिडेंट अर्जुन remember that time of Mahabharata's time, the situation of war की स्थिति को उसने याद किया। स विचार्यति यत् तदा बहुनां जनानां संहारः सञ्जातः तेन च परिवारेषु आपदानां परम्परा प्रवर्तिता। वो सोचने लगा, he thinked that that time so many people were killed in the war and the family of their उनकी जो फैमिली है सभी जो है विपत्ति में आ गए, सभी came into the bad situation। परंतु जलवायु भूम्याकाशादयो महाभूतास्तथैव शुद्ध आसन्। बट जो भी वाटर, सॉइल, एयर एक्सेट्रा all are very pure that time, not it is affected, it was not affected that time। ते जीवनानां कृते यथा पूर्वं उपयोगिना एव आसन् and they all are useful for our life, our जीवन शैली, अपने जीवन के लिए वो उपयोगी ही थे, उसमें कोई बदलाव नहीं आए, वो पॉइजन नहीं हुए, वो पोल्यूटेड नहीं हुए that time। सम्प्रति यदहं पश्यामि तद् अधिकं शोचनीयम् अस्ति। तो nowadays if I think this is very thinkable thing, मतलब ये तो सोचने वाली बात है कि सब कुछ ऐसे हो रहे हैं, सब लोग पोल्यूटेड हो रहे हैं, खराब हो रहे हैं, तो जीवन चलेगा कैसे? हाउ आई गो अहेड, हाउ वी विल गो अहेड। किम् अयम् अधुना प्रवर्तितः मानवस्य जयः अस्ति पराजयो वा। क्या ये आजकल के जो परिवर्तित लोग हैं, आजकल के जो ये बदले हुए लोग हैं, ये इनकी जय है या पराजय है? वो कह रहे हैं कि क्या is it the victory or defeat? Is it victory or defeat for a nowadays person, the people of nowadays, the people of this time? एवं शशोक अर्जुन अभीत जला एवं चिंतश्च पुनः स्वग प्रत्यावर्तत। इस प्रकार by this and thinking and by this the all thing he knows, all situation he knows, and without drinking water and become sad, he returned to the heaven। वो फिर अपने वो स्वर्ग स्थान में चले गए, जहाँ से आए थे वहीं चले गए। उनको देख के कोई फायदा नहीं, आए तो थे देखने खुशी खुशी की चलो देखते हैं क्या स्थिति होगी अर्थ की, बट यहाँ उन्होंने देखा कि सब कुछ बदल चुका है। Not anything is like that time, and all thing is poisoned, water is also not for drinking, and the air is also polluted, the soil is also bad, and everything become changed। The people are also not that time, जो पहले के ज़माने में हृष्ट पुष्ट लोग थे, स्ट्रॉन्ग एंड हेल्दी, क्योंकि सब कुछ शुद्ध मिलता था, शुद्ध हवा मिलती थी, शुद्ध प्योर एयर ही गेट they get, and they drink the pure and sweet water, they eat sweet fruit and fresh fruit। Nowadays not it is we get ना the fruit is वो बेकारी कब खरीदा रहता है, कब का सड़ा गला मिलता है। हवा में भी बहुत सारे पोल्यूशन है, बहुत सारे कारखाना है, बहुत सारी फैक्ट्रियाँ खुल गई हैं, तो सब बोलते हैं ये मास्क पहनो, ये करो, वो करो। और वाटर इज ऑल्सो नॉट फॉर ड्रिंकिंग, द रिवर्स वाटर, गंगा जिसको इतना पवित्र माना जाता है, दैट इज ऑल्सो पॉल्यूटेड। और पहले तो तालाब के जल भी लोग पीते थे, लेक के जल पीते थे, लेक के वाटर पीते थे, और कुएँ के जल पीते थे। अभी सब जो है पॉल्यूटेड हो गया है, सब जो है पॉइजन हो गए हैं। तो ही आफ्टर थिंकिंग एंड बिकम सैड विदाउट ड्रिंकिंग वाटर, he returned to the heaven। तो इस प्रकार ये अभी अच्छे से हो गया, अभी कहानी पूरी अच्छी तरह से समझ आ गई। अब कोई डिफिकल्टी आप लोगों को नहीं आएगी इस चैप्टर में। तो नेक्स्ट डे मैं फिर दूसरा चैप्टर आप लोगों को पढ़ाने वाली हूँ। तब तक के लिए स्टे होम एंड स्टे सेफ।